तो गाइज आज से पहले आपने कई रील्स पर ऐसे साउंड इफेक्ट सुने होंगे। तो इस तरह के साउंड इफेक्ट सुने तो है, लेकिन इनको डाउनलोड कहाँ से करना है, कौन कौन सी वेबसाइट और कौन कौन सी ऐप से डाउनलोड करना है, तो सारा कुछ आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। और गाइज मैं आपको 100% गारंटी के साथ बोलता हूँ, आज का ये वीडियो आप लोग बिना स्किप किए देख लेते हो तो आपको इस वीडियो को देखने के बाद किसी और वीडियो को देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और वीडियो को बिना स्किप किए ध्यान से देखोगे तो वीडियो के लास्ट में आप एक कमेंट करके जरूर से जाओगे, भाई थैंक यू सो मच यार। तो बस वीडियो को ध्यान से देखो और वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करो। तो आओ चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो साउंड बॉक्स यूज करने के लिए और डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के अंदर गूगल क्रोम एप्लीकेशन को ओपन करना है। फिर आपको यहाँ पे सर्च करना है माई स्टैंड। माई स्टैंड ये देखो लिख के आ चुका है, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पे फर्स्ट वाली जो वेबसाइट है उसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे देख सकते हो बहुत सारे साउंड इफेक्ट है। तो यहाँ पे जो भी आपको साउंड इफेक्ट चाहिए, जैसे कि आप लोग यहाँ पे प्ले करके भी देख सकते हो। और ये वाला साउंड इफेक्ट आपको पसंद आ जाए तो आपको यहाँ पे लिखा हुआ है उसके ऊपर क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पे आपको एक नीचे ऑप्शन दिख जाएगा डाउनलोड MP3। तो इसके ऊपर आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। फिर ये आपके फ़ोन में डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। ये देखो डाउनलोड हो भी चुका है। तो आप लोग इस तरह से डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो बहुत सारे साउंड इफेक्ट है। तो आप लोग यहाँ से ले सकते हो। बाकी यहाँ पे सर्च का भी बटन मिल जाता है, तो आप लोग यहाँ पे सर्च करके भी साउंड बॉक्स ले सकते हो। और अगर यहाँ पे आपको नहीं मिल रहे तो आपको एक बात बता दूं मैं कि यहाँ पे आप लोग प्ले स्टोर से भी कैपकट को डाउनलोड कर सकते हो एंड गूगल क्रोम से भी कैपकट को डाउनलोड करके उसमें भी काफ़ी नए नए साउंड बॉक्स मिल जाते हैं जो कि अभी आए हैं। तो कैपकट डाउनलोड कैसे करें उसके ऊपर मैंने पहले ही वीडियो बना के रखा है, तो आप लोग जाके उस वीडियो को देख सकते हो। बाकी यूट्यूब पे भी काफ़ी नए नए आपको साउंड बॉक्स मिल जाते हैं, तो आप लोग वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो। बाकी बाय बाय, लव यू, टेक केयर।